एक कोई मैं देखा था वो बहुत अच्छा रील था, जिसमें कोई तो पान मसाला का एड है जिसमें अमिताभ बच्चन है और उसमें भी बेटे का रोल अभिषेक बच्चन को नहीं मिला है, रणवीर सिंह ने तो किसने फेस करेक्शन करके अभिषेक बच्चन का मुंह डाला है, बोलते हैं कि अब इंसाफ मिला है अभिषेक जी को। बेटे का रोल तो दोनों उसको यार एक्टर है वो। सबसे बेस्ट मैंने औरंगाबाद में देखा था वांटेड, वांटेड बिल्डफुल मैन, बिल्डफुल मैन फॉर मसाज सर्विसेज, पेमेंट 5,000 rupees वीकली। ये ऐप ऐसा था कि जस्ट मेरा शादी फिक्स हो रहा था, ठीक है फिक्स हो गया था, वो बोलता है कि सर हमारा डेटिंग ऐप है उसके लिए, और ऐसा फोन भी ऐसा ना, क्या आप हमारे ऐप का चेहरा बनोगे? मैं बोला माँ की आंख, इतना रिस्पेक्ट बाप ने नहीं दिया मेरे को कभी, चेहरा बनोगे? मैं बोला क्या ऐप है? बोला डेटिंग ऐप है। बोला व्हाट इज इट अबाउट? सर इस पे सिर्फ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होता है। मैंने बोला अभी भी शादी हो रहा है मेरा, मत करो ऐसे। अरे उसने पूरा मेरे को एक डॉक्यूमेंट भेजा। आई थरली एंजॉय सुनील गावस्कर कॉमेंट्री। तो ही सेड कि इट वाज हिज लास्ट गेम, ही सेड आई रैन टुवर्ड्स एमएसडी टू टेक हिज ऑटोग्राफ, इट वाज हिज लास्ट होम गेम एट चेपॉक, ऑफ कोर्स ही विल गेट chance to play here if CSK qualifies. So Sunil Gavaskar obviously knows and he's already revealed ki ye end hai. You know what he said? Aur aur ek bahut emotional cheez, oh I was very sweet, ha who Sunil Gavaskar, ha bola ki my last moment, oh yes, so mere last moments mein I want to see only two things, that Kapil Dev lifting the 83 World Cup, yeah. And Dhoni hitting Dhoni six, that's a very big thing, very to see very sweet thing, yeah. Man, he's very sweet and he got very emotional also about it, so I think ye last ho sakta hai. Sunny Leone is not Sunny Leone is a movie with ye Anurag Kashyap ki nayi film hai yaar, where she is the lead in that, yeah. Wo Lincoln bahut acha teaser acha laga, Lincoln movie hai, usme Lincoln like Abraham Lincoln, Lincoln naam hai usme, it is about an assassin and please tell me ke movie Rahul Bhatt hai usme ki movie, are ki love making scene nahi hai, please tell me. Rahul Bhatt great actor, he was लिंकन नहीं है, आई मीन दिस इज आई लाइक वर्ड एसोसिएशन, ओके नेम ऑफ द मूवी इज कैनेडी, सॉरी सोच रही मैं अभी देखा लिंकन ही था उसका, कुछ तो है कहीं तो, कुछ तो कोई तो अमेरिकन है। Hello everybody, I hope you've been enjoying Three Drinks Later, even though some of the episodes we don't drink, because you don't have to drink. Drinking is bad. Nobody should drink in this whole universe. Now here is the truth. A lot of you have been saying we've been watching too much IPL and cricket content and we subscribe for other stuff. No problem. This episode we're going to talk about things that is just related to non-IPL and non-cricket stuff for the first 40 minutes or so. After that we'll get into the cricket because we're trying to lead into the match, which is RCB versus SRH. So for those of you who've subscribed for other content, I will give it to you. All right. Thank you. Also, next week, which is on Wednesday at 6 p.m., releasing an episode with Yash Raj Mukhate, which is again non-IPL, non-cricket, back to basically the kind of stuff that you are tuning in for. So please tune in for that as well. A couple of things. I thought this show would be profitable. It's not yet. We are less profitable than an airline that is badly run. Should I file for bankruptcy or insolvency? I don't know how to, so we will not. I thought we'll get a few sponsors. It's not really happened yet. I want to keep the show running. So I'm trying to essentially self-finance like most things most creators do. But if you'd like to support the show, there'll be an Instamojo and a PayPal link. Keep it running. I'll be happy to announce everybody's name, no matter how much amount you give, in the next to next episode, if you supported us in whatever way. Because essentially, I realized that YouTube revenue is not going to make it. So the person who will sponsor the show is you. That's right. The pressure is on you. We've done, by the time the Yash Raj episode comes out, we'll have done about 16 eps. So I want to get it to 20. Hopefully, if you can help. If you can't, absolutely no problem. I'm not begging. Just saying. This is all about you. Enjoy the episode. Bye. All right, welcome to Three Drinks Later. I have two people. One is friends with Tanmay Bhatt and now best friends with Ravi Shastri. And we have Siddharth Shetty. Who are you friends with? You. Drum roll. We're all panpatti walas. Panpatti walas. Hum sab dost acche dost hain, hum log acche. Bahut acche dost. Best friends. Main to tera shaadi bhi dekha. Tu tere shaadi ke liye invite nahi kiya.
मतलब शादी नहीं रिसेप्शन जो भी था कुछ तो हाँ रिसेप्शन हाँ नाउ वी आर ऑफिशियली फ्रेंड्स नाउ वी आया तो जस्ट टू टेल यू कि लॉट ऑफ पीपल हैव बीन गिविंग कंप्लेंट्स कि भाई क्रिकेट का बहुत हो गया तो फर्स्ट 30 मिनट्स ऑफ द शो वी आर गोइंग टू जस्ट टॉक अबाउट जेनेरिक टॉपिक्स देन वी विल लीड इनटू द मैच टुडे व्हिच इज ऑफ कोर्स नन अदर देन द मैच बिटवीन SRH एंड RCB आई फॉरगॉट हैदराबाद वर्सेस बैंगलोर जहां मेरे सबसे ज्यादा टिकट्स बिकते हैं कहां बैंगलोर ना या बैंगलोर एंड हैदराबाद सबके बैंगलोर बाय डिफॉल्ट माय फेवरेट सिटी टू परफॉर्म लिटरली ऐसा ट्यूसडे को बैठा बैंगलोर में चिल कर रहा है और ऐसा कि कल क्या कर रहा है वेंसडे को एक शो डाल देते हैं शो डाल देते हैं टिकट बैंगलोर बैंगलोर लोग लगता है कि एकदम ईगो मसाज होता है सब हमारे बैंगलोर आई थिंक फॉर एन एक्सटेंट हैदराबाद भी हैदराबाद में भी ईगो मसाज अच्छा होता है बहुत सॉरी मतलब मुंबई में मेरा ऐसा ऐसा वन टिकट टू टिकट्स दैट आल्सो वन ऑडियंस विल नॉट कम There was another scam. So I don't know if you got these messages of like YouTube liking scams. YouTube liking scams. हाँ तो अरे तुझे नहीं मिला क्या तेरा कोई इतना D&D number है क्या सबको मिल रहे हैं सारे? क्या ये what is this? मेरे को क्यों नहीं मिल रहा? तो यार तो basically what happens is कि वो तुम्हें message करते हैं और बोलते हैं कि sir would you like to do a work from home job और इस job में आपको क्या करना है कि आपको YouTube videos को like करने हैं और हर like के लिए आपको 150 रुपए मिलेंगे. What are you saying? Yeah. So a lot of people basically fall for it. It was nice meeting you guys. Yeah. number. I also want to announce to the audience that if you give a like to this video right now, Nishant will give you 150 rupees. Yes, from his Google Pay. तो हाँ तो इसका स्कैम ये रहता है कि वो पहले बोलते हैं कि हाँ 150 रुपये ले लो एंड यू आर लाइक हाँ मैं लाइक करूंगा तो यू लाइक मल्टीपल वीडियोस तो अक्रॉस अ मंथ एंड ऑल दिल से दिल गिव यू 5,000-6,000 रुपीज एंड दिल से अरे यू सी यू मेड सो मच मनी और 20,000 रुपीज वट एवर इट इज एंड देन दिल स्टार्ट सेइंग कि देखो हमारी कंपनी इतनी प्रॉफिटेबल है तुम ऐसा करो तो तुम्हारी हमारी कंपनी में इन्वेस्ट कर लो And then they जो लोग like कर रहे हैं उन्हीं को बोलते हैं जो लोग like कर रहे हैं and so exactly roughly like this there was one IT software guy who lost 42 lakhs 42 lakhs उसने lose किया because he invested 42 lakhs in this company software में वो आदमी वही तो मेरे को भी ऐसा बहुत messages आने का तो मैं एक दिन time pass में मैं बोला चलो करूँ या अपन तो क्या हो गया एक वीडियो मेरे को भेजा था कुछ तो चाइनीज कंपनी था उनका कुछ तो लग्जरी कार सेगमेंट था 1 million व्यूज था फिर एक कुछ तो स्पेनिश म्यूजिक वीडियो था उस पर तो मैं फिर वो लोग क्या बोलते पता है कि दे विल मैसेज यू फ्रॉम अ व्हाट्सएप नंबर फिर वो लोग एक टेलीग्राम का नंबर देंगे कि इस पे कॉन्टैक्ट टीना आवर लोकल रिप्रेजेंटेटिव रिसेप्शनिस्ट और समथिंग तो मैं टीना को मैसेज किया टीना का नहीं है तो मैं लिखा क्या रे गांडो सॉरी टीना को नहीं जो बंदा था उसको स्क्रीनशॉट भेजना पड़ता है तो उसका कॉल आया मुझे बोलता है व्हाट द फक यू कॉलिंग मी गांडू मैंने बोला किधर बैठते रे वो विच कंट्री आर कॉलिंग तंजानिया अंगोला विच कंट्री तो बोलता है आई विल फक यू अप मैन मैंने बोला कि आई एम लाइकिंग यू योर वीडियोस आल्सो यू विल फक मी अप आई विल सेंड इंडियन नेवी टू फक यू अप तो रख दिया फोन उसने मैंने बोला कि भाई मैं बोला कि नेवी का नाम लेते ये किधर इंडियन नेवी तक पहुंच गया मेरे को लग रहा कि सोमालिया क्योंकि उसके दिमाग में सोमालिया ही चल रहा था नहीं बट लॉट ऑफ दिस थिंग्स आर देयर बट उसका आवाज से लग रहा था कि मतलब वो मतलब कोई तो अफ्रीकन उसका आवाज से तो लग रहा या तो वो इंडिया में बैठ के ऑपरेट कर रहा है बट उसको गांडो तेरे को पता ना मनन भी बहुत सही आवाज निकालता है हाँ अरे भाई साहब बट यू नॉट हाउ यू नॉट रिसीव दिस स्कैम्स तो एक लेडी तो देयर आर टू स्कैम्स इज आर रनिंग एक तो रिक्रूटमेंट स्कैम है वेदर इज लेडी और व्हाटएवर विल मेंशन कि वी वुड लाइक टू हायर यू फॉर व्हाटएवर इट इज तो मुझे ऐसे बहुत मैसेज 4-5 मैसेजेस आ रहे थे लिटरली अक्रॉस अ वीक कि ये चल रहा है कि एंड देन व्हाट दे डू इज दैट दे स्टार्ट शेयरिंग अमंगस्ट ईच अदर कि देखते हैं कि किसका स्कैम चलेगा इसके साथ तो वन लेडी सेड आई वर्क इन रिक्रूटमेंट आई वुड लाइक टू हायर यू फॉर ब्ला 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 तो आई रिप्लाइड बैक टू हर सेइंग ओह व्हाट अ कोइंसिडेंस आई ऑल्सो वर्क इन रिक्रूटमेंट आई रियली लाइक योर प्रोफाइल आई लाइक टू हायर यू शी लाइक नो सर आई एम ट्राइंग टू हायर यू आई लाइक नो आई एम ट्राइंग टू हायर यू And all the shit, some nonsense like this I did on LinkedIn. I put it up without removing the lady's number, which is a scam number. और लोग मतलब कुछ बिना रिसर्च के वन गाइस लाइक ओ माय गॉड यू आर डॉक्सिंग हम लाइक वो फेक स्कैम अकाउंट है भाई साहब थोड़ा रिसर्च देन आई हैड टू डिलीट द लिंक्डइन थिंग सेंसर अ नंबर एंड पुट आउट कि भाई ये स्कैम नंबर है दैट्स व्हाई आई पुट इट सो पीपल आर जस्ट लाइक क्रेव मतलब कुछ रिसर्च करो आई एम टॉकिंग अबाउट समबडी डूइंग एक्चुअल आई एम नॉट गोइंग टू रिस्पॉन्ड लाइक दैट टू समबडी हु इज एक्चुअली ट्राइंग टू रिक्रूट मी इफ यू ट्राई टू रिक्रूट मी फॉर कॉर्पोरेट शोज ओवर सिद्धार्थ शेट्टी एंड निशांत अनवर then don't drum roll so you don't get any of this data entry wala bhi scam pata hai na this is all new ye zabardast scam hai ki logon ko bolte hai ki data entry karna hai aapko they give you data entry ka kuch log dete hai bolte hai ki aapko
आपको एक कुछ डॉक्यूमेंट का कुछ ऐसा कुछ अमाउंट बोलते हैं 20,000 रुपया, और फिर ना वो बेचारा बंदा कहीं से करके देगा, फिर बोलते हैं अरे तुमने तो गलती कर दिया, इसमें कंपनी को करोड़ों का नुकसान हो गया, एंड दे फाइल अ केस ऑन हिम. बेचारे बंदा वसई में बैठ के कर रहा है डेटा एंट्री, उस पे केस फाइल करते हैं. मतलब एक्चुअल केस की फेक केस? नहीं नहीं, एक्चुअल बोलते कि नहीं नहीं, वो डराते हाँ. वो डराते एंड देयर लाइक यू नो ये केस फाइल करेंगे, 2,00,000 रुपये का कंपनसेशन देना पड़ेगा. तो बोलते कि भाई मेरे पास पैसे नहीं, बोलते काम करो तुम 25,000 रुपये दे दो हमको, ये वाले नंबर पे पेटीएम. ये हो रहा है निशांत, एवरी टाइम हैज अ जोक, ही जस्ट लीन्स फॉरवर्ड. ये हो रहा है गुड. आई लाइक इट, आई लाइक इट, आई लाइक योर, आई लाइक योर कमिटमेंट. तो क्या हो रहा है? सबसे बेस्ट मैंने औरंगाबाद में देखा था, वांटेड वांटेड बिल्डफुल मैन, बिल्डफुल मैन फॉर मसाज सर्विसेज, पेमेंट 5,000 रुपीज वीकली. सोचो कोई रिजेक्ट हो रहा है कि सर आप फुल बिल्ड मैन, आपका बिल्डफुल नहीं है, बिल्डफुल मैन. मैंने बोला बिल्डफुल. ओके, लेट्स सी हाउ मेनी पीपल डू वी नो हु विल क्वालिफाई फॉर दिस. हु डू यू थिंक आर बिल्डफुल कॉमेडियंस? ये प्रोफाइल में मेरे को डैनियल ज्यादा दिख रहा है. मैं भी बोलने वाला था. क्या क्या क्या? डैनियल फर्नांडिस. बॉडी वगैरह डैनियल फर्नांडिस जो भी प्रोफाइल है इसको जिग्लो भी बोलते हैं. ऑल सॉर्ट्स ऑफ नेम्स आर देयर. तो ये ओके, सो मेल एस्कॉर्ट. सो डैनियल फर्नांडिस, डैनियल यू कैन मेक 5,000 रुपीज, ऑफर इज कम फ्रॉम औरंगाबाद. बिल्डफुल. हु एल्स? हु एल्स? आदर मलिक. या आदर मलिक, आदर मलिक, आदर मलिक अपॉर्चुनिटी 5,000. करण गिल अभी, आई नॉट सीन हिम रिसेंटली, आई डोंट थिंक ही इज बिल्डफुल. आई थिंक नो, इट्स लाइक ब्यूटीफुल बट बिल्डफुल. ब्यूटी सौरभ आल्सो कैन डू, लाइक ही इज. मेरा बहुत मस्त होन है. आई कैन डू बॉडी टू बॉडी मसाज. सैंडविच पण अवेलेबल आहे. सैंडविच मसाज आल्सो इज अवेलेबल. आई कॉल इट अ बर्गर मसाज. सैंडविच में दो लोग चाहिए. बट औरंगाबाद इज वेरी फनी, लाइक इन जनरल इन बिल्बो एज अ बिल्डफुल मैन था. फिर एक बार तो मैंने देखा था एक वन होर्डिंग, दिस इज नॉट रिलेटेड, उसमें लिखा था किसी बंदे का फोटो था, बोलता है हैप्पी बर्थडे भाव. भाव सेज अटैक इज द ओनली डिफेंस. एवरीबॉडी अटैक. And this is in a, like a public space. It's a bus stand. Why does this sound like some politician? वो ये politician नहीं होगा. नहीं नहीं, it was some local politician. हाँ वही politician. local politicians का ही तो वो निकालते नहीं है ना. अगर मैं कहीं Bandra West में लिख दूँ happy birthday Nishant Tanwar, you have made our lives miserable or whatever it is, they'll get it removed. पर politician है तो कर सकते हैं ना. The only people who allowed to wish people on a street is randomly politician. मतलब बनाओ जो local politician है वो approve करेगा उसका, even though it's essentially illegal what they're doing. नहीं नहीं, पैसा भी तो लगता है ना ये सब करने में. समझ रहा है, मैं WhatsApp करेगा तेरे को happy birthday. हाँ. मैं billboard पे क्यों रुकाएगा? I will take a screenshot of that WhatsApp and put it on a billboard. Billboard, yeah. And then I'll say recruitment for you. तो तुझे कोई scam के कोई calls भी नहीं आते हैं क्या कभी? Who are you man? How are you so on D&D? हमें why we only being targeted? Or they don't see potential in you? Then यही podcast यहीं रोक के सोचो अपने life के बारे में. हमारे साथ क्यों हो रहा है ऐसा? You should think why don't they think you good enough? Yeah, maybe like, yes. Like, I'm not good enough to be recruited or full body whatever. That was वो dirty videos वाला आया था आप लोगों को. भाई क्या ये? भाई क्या? ये मेरे साथ लोगों को ये ऐसा short full sleeves का short और pant पहन के कौन है ये इंसान? क्या क्या कर चुका है? ये बताना ही पड़ेगा. ये अब तो of course बताना पड़ेगा. Dirty videos का सुना. तो वो नहीं क्या एकदम वो वर्सोवा साइड में एक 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 वन रूम किचन में वो लोग बोलते हैं कि हम लोग OTT बनाएंगे. तो मेरे को सा हम लोग वेब सीरीज नहीं, हम लोग OTT बनाएंगे. OTT बनाएंगे. तो मेरे को फोन आया दोपहर को, ठीक है 3 बजे. सर राकेश बात कर रहा हूँ, आप करोगे? मैंने बोला क्या करोगे, कंटेक्स्ट दो. बोलते सर आपको वीडियोज बनाने हैं, रांची वीडियो सर, रांची. हाँ, मतलब हाँ. गंदा बात करना है. हाँ. मैं बोला कपड़े पहन के करने, कपड़े उतार के करने. गंदी बात तो करता ही है वैसे. हाँ, तो मैं बोला कि मेरे को क्यों अप्रोच किया आपने? बोलता सर कैसा ना आपके चेहरे पे एक भोलापन है. हाँ. कि आप गंदा बात करेंगे ना ऑडियंस ऑफेंस नहीं लेगा. मैंने बोला कि ये तो चल रहा है. देन दे आर लाइक 1,200 रुपीज पर वीडियो. 1,200 रुपीज वीडियो? 1,200 रुपीज ये नॉट बैड है. मतलब दिन में पर ड्यूरेशन क्या है? 30 मिनट्स. तो मतलब अगर तुम 8 घंटे के लिए काम करोगे तो यू मेड लाइक सम अमाउंट 16 अबाउट 18,000. बट आई रियली डोंट 19,800. बट उनके टोन से मुझे लग नहीं रहा था कि स्टैंड अप ऐसे बीच में नहीं स्टैंड अप होगा उसमें. देयर विल बी सम स्टैंडिंग अप. पर तू बोलना कुछ डर्टी, बोलना विद योर इनोसेंट. या विल सी. या लेट्स सी कि क्या बिकता है. से पुट इट इन माय बर्गर. वड़ा बर्गर मैं खा रहा हूं, कुछ और बोल दे थोड़ा.
एक्स्ट्रा सांभर दे दीजिए ना, वड़ा खत्म हो गया है, मेंदू वड़ा है क्या? वेट वेट ऐसा मेंदू वड़ा, वेट वेट डैम मेंदू वड़ा गन पाउडर के साथ स्पाइसी गन पाउडर जलेगा यार ऐसा तो डिजीज होता चालू. I think we've cracked it. I think this is the market for Shetty. Yeah. It's for you to make, like, just you're talking only about food, but erotically. Aaram se tereko 19,800 rupees milte hai. You missed an opportunity. Yeah, man. Yeah. Not making the right career decisions. Like coming here and saying no to that guy. What about you? Do you make dirty videos? Nahi. Ye kab baat hua? डर्टी वीडियोस कब? अरे इसकी बात हो रही है ना अभी, डर्टी वीडियोस वाली. मेरे को आता नहीं है ऐसा ऑफर. मैं तो एक बार तो ट्राई करूं. मैं एक बार मेरे साथ ही क्यों ऐसा कर रहे हैं ये लोग मालूम नहीं यार. टैलेंटेड ग्लीडिन ऐप वाला तो आया रहेगा आप लोगों को. ग्लीडिन ग्लीडिंग उसके लिए और ऐसा फोन भी ऐसा ना, क्या आप हमारे ऐप का चेहरा बनोगे? माँ की आंख इतना रिस्पेक्ट बाप ने नहीं दिया मेरे को कभी. चेहरा बनोगे? मैं बोला क्या ऐप है? बोला डेटिंग ऐप है. मतलब व्हाट इज इट अबाउट? सर इस पे सिर्फ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होता है. मैंने बोला अभी भी शादी हो रहा है मेरा, मत करो ऐसे. अरे उसने पूरा मेरे को एक डॉक्यूमेंट भेजा कि 50% ऑफ मैरिड मैन मैरिड कपल्स हैव किस्ड समवन आउटसाइड. 80% लोग का तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है. मैंने बोला कौन सा स्टैटिस्टिक्स है, किसको आके पूछ रहे हो तुम लोग? कौन सा ओयो में जाके तुम लोग रिकॉर्ड कर रहे हो ये सब चीज? इमेजिन यार पटवर्धन पाक इन बैंड्रा वैसे लग सर. आपने किसी को कभी किस किया अपनी वाइफ के अलावा? आपने कभी किसी का चुम्मा लिया है? मतलब कि ये क्या स्टैटिस्टिक्स? और एकदम प्रॉपर है ऐसा, नॉट एकदम, एंड इट वॉज नॉट लाइक अ एक्सेल शीट, अ प्रॉपर डॉक्यूमेंट दैट यू सेंट. सर आपको पता है कि कितने लोग नाखुश है अपने शादी से? मैंने तुम नाखुश लग रहे हो मेरे को, तो मेरे को इस चीज में मत फंसाओ. नहीं तो तू बना फेस की नहीं? नहीं क्यों सोचे घर में फेस और बेस? देखो माँ बाप के घर पे जब तक रहते हैं तो ये सब चीज नहीं करना चाहिए. नहीं पर ऑफर दिया क्या उसने कि कितना होगा? हाँ गुड गुड इट वॉज मनी कितना? हाँ पैसा कितना? डिसेंट था ऐसा. अरे बोल ना ऐसा ऐसा कुछ ऐसा एक रील का दे आर गिविंग 35-40 ठीक ऐसा रुपीस और थाउजेंड लाख थाउजेंड 35-40,000 फॉर अ रील ऑन दिस ये एक्स्ट्रा मैट्रिमोनियल क्या क्या बोलते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल. तो इसमें तो करना क्या था? जोक बनाना था. मैं बोला कि ऐसा कि अगर आपकी शादी अच्छी नहीं जा रही है आप पे आइए घर तोड़ दीजिए. क्या आपके बच्चे आपके नहीं सुन रहे? घर तोड़ दीजिए, हमारे पास ऐप है, यहाँ पे एक नई आंटी मिलेगी, नई मम्मी. पर आपका क्या नाम है? ग्लीडिंग. ग्लीडिंग GLEAIDN GLEAIDN ये कुछ फ्रेंच बाहर का बाहर बहुत चलता है. ग्लीडिन एशली मेडिसन टाइप. और एकदम ये है वो लोग का, देखेंगे ना आप व्हाटएवर इंग्लिश टॉकिंग. ग्लीडिन से अगर आप देख रहे हो अभी, you have found your new face. Gleedin, the extramarital dating made by women, the first extramarital dating site for married and unfaithful people. Taste adultery and try a discreet relationship with your lover. Unfaithful people to in general ho gaya ki ye to ekdam general matlab ha unfaithful mein to bahut log aa gaye na. Ha wo to matlab you can be bhai office ka bol ke ye waise ha. Ashley Madison was the one where they released all that data no ek bar. Do you remember? Like, तो एशली मैडिसन पे काफी लोग अमेरिका में रजिस्टर्ड थे एंड इट इज एक्स्ट्रा ओरिजिनल लाइक द ओजी एक्स्ट्रा मैरिटल साइट. और उन लोगों का डेटा लीक हो गया, पता नहीं किसने लीक करवाया, एंड 62,000 पीपल वर नेम्ड इंक्लूडिंग लाइक टॉप बिजनेस पीपल, पता नहीं क्या क्या. वो उस टाइम पे हुआ था अबाउट आई थिंक मे बी इवन अ डेकेड बैक. तो गेट ऑन ग्लीडिन, लेट एवरीबडी नो. ग्लीडिन इफ यूड लाइक टू स्पॉन्सर प्लीज लेट अस नो. थ्री ऑफ अस आर मैरिड. हम शादीशुदा लोग हैं, ऐसे मत करो यार. मेरा जस्ट शादी फिक्स हुआ था, मतलब कि अभी तो मैं रील डाल नहीं सकता. मतलब अगर आप एक साल पहले बोलते थे तो कुछ स्कोप था, लेकिन नहीं. पर आई थिंक उन लोग को क्वालिफाई तभी हुआ. या एग्जैक्टली, अंडरस्टैंड द प्रॉम्प्टनेस. इतने प्रॉम्प्ट है ये लोग, उन्होंने तेरा वेडिंग इन्वाइट देखा एंड दे आर लाइक इमीडिएटली मिला एक और फेस. या फेस मिला. निशान नेवर गॉट कॉल्ड. निशान डजंट गेट कॉल्ड. क्या प्रॉब्लम? एनीबॉडी हां, मैं को फोन ही नहीं करता. ये भी मैसेज ही करता है, कॉल कोई नहीं करता, कोई नहीं करता. तो सुधा मूर्ति वाज ऑन कपिल शर्मा शो, तू देखा क्या एपिसोड? हां देखा. आई एम नॉट, आई सॉ लाइक, सो शी सेड कि वो जब इमिग्रेशन पे थी तो शी वाज लैंडिंग इन लंदन और अपने फॉर्म में किसी में शी हैड रिटन एड्रेस इज 10 डाउनिंग स्ट्रीट
And the guy who's the immigration officer was like, what is this, ma'am? Because she's, you know, her son is the prime minister. Mm-hmm. So everybody, a lot of Indians are very angry about this. They're like, oh, this is a typical immigration behavior and this is white people. And I'm like, no, it's normal. If I saw a lady who I'm not familiar with, I'd be like, that's amazing. तो उसको क्या लगा कि ये मजाक कर रही है? हाँ, फिर मैम, व्हाट इज दिस? फिर उसने बचपन का सब मदर्स डे का सारा पोस्ट दिखाया इंस्टाग्राम का. फादर इन सनी लॉ ना, सनी लॉ, सनी लियोन, सनी लॉ, सनी लियोन नहीं ऐसा मत बोले. मैं लोगों को लगे क्या नॉन वेजिटेरियन आदमी सो टर्की गंदा बात कर रहे हैं. सनी लियोन इज नॉट, सनी लियोन इज अ मूवी विद ये अनुराग कश्यप की नई फिल्म है यार, शी इज द लीड इन दैट. लिंकन बहुत अच्छा टीजर अच्छा लगा. लिंकन नहीं, लिंकन मूवी है. लिंकन, लिंकन है, लाइक अब्राहम लिंकन, लिंकन नाम है उसमें. इट इज अबाउट एन असैसिन एंड प्लीज टेल मी के मूवी राहुल भट्ट है उसमें कि मूवी आ रहे कि लव मेकिंग सीन नहीं है. प्लीज टेल मी राहुल भट्ट ग्रेट एक्टर. ही वाज लिंकन नहीं है. आई मीन दिस इज माय लाइक वर्ड एसोसिएशन. ओके, नेम ऑफ द मूवी इज कैनेडी. सॉरी, सोच रहा हूं मैं अभी देखा लिंकन ही था उसका. कुछ तो है, कहते कुछ तो कोई तो अमेरिकन है. वो मूवी देखा नया आ रहा है उसका, मूवी वाजपेयी. इज अ न्यू मूवी कॉल्ड बुश. उसमें सनी लियोन है ऑफ कोर्स. सो या, बट या, आई मीन आई वांट टू सी सनी लियोन एक्टिंग प्रॉपर्ली. आई हैव नेवर सीन एक्टिंग लाइक इसमें रहेगा ऐसा उसका. हां, कश्यप कर रहा तो तुम फिल्टर हटाओ, एक्टिंग तो करती हो तुम, देखा नहीं, तुम्हारा ध्यान दूसरी जगह. इट्स पॉसिबल, इट्स पॉसिबल. सनी लियोन के बारे में एक फनी इंसिडेंट है. तो देयर इज वन वेन्यू इन मुंबई जहां पे ओपन मैक का नया नया, तो उससे पहली बार सनी लियोन came out of her car and with two ऐसे bouncers थे. तो she passed by him. तो ये ना open mic कर रहे वैसे बोलते हैं, अरे सनी. तो उसको लगा कि वो पहचानने वाला है. वो पीछे मुड़ी तो उसको लगा, फिर उसको समझा फैन है. मैंने बोला ऐसा मत बोल, वो bouncer लोग एक हाथ एक पैर कम कर देंगे अपना. bouncer लोग बोलते हैं, ऐसे मैं ऐसे बोला, सॉरी मैडम. वो ऐसा बुलाया ना उसने, अरे सनी. तो उसको लगा कि अरे तो that's how you make friends with celebrities. You just pretend you know them. That's how I became friends with Nishant. Yeah, that's how we became friends with Saurabh. That's how we did not become friends. उसका इमेज जो बिल्कुल वो था. ऑल्सो मैंने उसका डॉक्यूमेंट्री भी देखा Z5 पे कहीं. तो हाँ भाई, वो गेट टू नो हर एज अ पर्सन. लाइक या या, बट शी इज इन अ नॉट अ डॉक्यूमेंट्री, क्या बोलते हैं, डॉक्यू नहीं, क्या बोलते हैं, डॉक्यू ड्रामा, जिसमें वो अपनी शी इज प्लेइंग हर सेल्फ. या या, आत्मकथा. हां, कहीं तो एक्टिंग करने मिले उसे. हां, बट इट वाज आई सॉ दैट मूवी. आई डिड द लॉन्च फॉर दैट शो. Wow. अब भी याद आया मुझे. तो मैंने लॉन्च किया वहाँ पर एंड इट वॉज वेरी वियर्ड डूड. तो उस टाइम पे इंडियन पेपरार्सी वॉज लाइक, आई थिंक नाउ इंडियन पेपरार्सी इज एटलीस्ट अटेम्प्टिंग टू बी फनी एंड ऑल दैट काइंड ऑफ स्टफ. तो इंडियन पेपरार्सी थे वहाँ पर एंड आई एम होस्टिंग द शो एंड आई हैव नेवर सीन अ क्राउड गिव लेस अ शिट अबाउट मी इन माय लाइफ. वेयर दे सेड, सर आप ऐसा करो, पहले आप 10 मिनट स्टैंड अप करो. देखिए, तो आई एम लाइक, गाइस एवरीबॉडी, हाउ मेनी पीपल आर ऑन व्हाट्सएप? एंड लाइक, सनी किधर है? सनी. एंड देन सनी लियोनी केम, आई आस्क्ड हर अ कपल ऑफ क्वेश्चंस एंड फिर आई ओपन्ड इट आउट टू द ऑडियंस. तो तीन चार लोग ने सवाल पूछे एंड देन लाइक, वी हैव टू मूव ऑन वेरी लिटिल टाइम. एंड वन गाय लाइक, ए सनी, यहाँ देख. आई एम लाइक, व्हाट इज रॉन्ग विद दीज पीपल डूड? एंड इट्स लाइक, इट्स अ सोफिस्टिकेटेड प्लेस इन लाइक, आई थिंक मे बी हार्ड रॉक कैफे इन लाइक. दिस इज नॉट सम रैंडम गाय, दिस इज वन ऑफ द जर्नलिस्ट ऑफ व्हाटएवर. लाइक, व्हाट आर यू डूइंग? टॉक लाइक, अभी भी कैन ऑन झंडा है, झंडा है. वो तो नहीं, बट दैट्स एट लीस्ट फनी. वो तो मतलब जैसे तू बेरेंडॉफ बोलता है वैसे. मैं वैसे बेरेंडॉफ चलता है. वो लोग आ रहे हैं बेंडरोफ भी. मैं क्या, उसको बेंडरोफ ही नाम है उसका, मैं बता रहा हूं. मैं बेंडरोफ साउंड्स लाइक अ कप. उसका भी झंडा ही नाम है. झंडा है कोहिनूर बैग. इंडिया को कोहिनूर चाहिए. उसमें कैंपेन चल रहा है, लाइक प्रॉपर लेजिट. दे ट्राइंग टू नॉट जस्ट कोहिनूर, एवरीथिंग, ऑल द आर्टिफैक्ट्स. आर्टिफैक्ट, या या. सो व्हाट डू यू थिंक? डू यू वांट कोहिनूर बैक? हाउ इज दिस गोइंग टू चेंज योर लाइफ? फिर जोक्स कम हो जाएगा. हर एक जो अभी लंदन में जाके कमेंट कमेंट करता है, मेरे को ऐसा लग, जोक कम हो जाएगा अगर सब वापस मिल. ऐसा लगता है एज ए इंडियन, अगर आप लंदन जा रहे हो और ऋषि सुनक दिखा, तो कभी कभी ऐसा मन नहीं करता चिल्लाने का, क्या रे एक आंडो कोहिनूर कब देगा, क्या रे जस्ट बिकॉज़ यूके में शोज कर रहे हैं. नहीं, क्यों, क्या हुआ? मैं बैंगलोर में शो कर रहा था
तो एक लंदन से देसी बंदा आया था, तो उसको मैं बोला क्या तुम लोग ऐसा बोलते हो क्या, ए ऋषि ए गांडो ऋषि कोइनर किधर है, बोलता और वी फील लाइक चैलेंजिंग इट बट वी कैन नॉट एब्सोल्युटली, बोल दो ना एक दिन दोस्त, हर जगह के प्राइम मिनिस्टर का ऐसे होता नहीं बोल सकते. कौन से देश में बोल सकते हो? आई थिंक मे बी द यूएस, कैनेडा एंड ऑस्ट्रेलिया, इन तीनों यू कैन जस्ट से गांडो, या आई मीन और उनका जो वर्जन है इक्विवेलेंट ऑफ गांडो, जो भी है बोल सकते हो, उन तीन देशों में बोल सकते हो. यूएस में तो रोस्ट होता है, इधर में तो चलो इधर भी आई थिंक यूके का भी थोड़ा लाइट है, बिकॉज ऐसा कुछ हुआ था कि ये शी वॉज गेटिंग पद्म भूषण, आई थिंक आई डोंट नो एग्जैक्टली शी हू, इनकी जो एडिट करना पड़ेगा सुधा मूर्ति सुधा मूर्ति को चलेगा, इट्स नॉट सो हार्ड, वी जस्ट सेड हर नेम 5 मिनट्स बैक बट इट्स ओके, यू सेड यू कॉल्ड लिंकन कैनेडी व्हाटएवर यू सेड, सो चलेगा. लोग बोलेंगे मुंबई इंडियंस का अगेंस्ट बात करता है, नाम नहीं पता गांडू तूने क्या किया लाइफ में, सॉरी यार. तो शी वॉज गेटिंग पद्म विभूषण और समथिंग, और जो पीछे जो उनकी डॉटर है वो पीछे फैमिली के साथ बैठी थी आराम से, और कोई सीक्रेट सर्विस वाला नहीं था, फिर देन दे हैड टू गो एंड टेलर कि भाई ऐसा नहीं होता, पीछे नहीं बैठ सकते, पीछे बैठ के भेलपुरी वगैरह नहीं खा सकते, आपको फ्रंट में आके बैठना पड़ेगा, बिकॉज इट्स योर मदर एंड यू आर दी फर्स्ट लेडी ऑफ यूके ना, मतलब UK, वो उसकी उनका हस्बैंड ऋषि सुनक, नहीं तो पर उनकी डॉटर को बोला आगे आके बैठने के लिए, वो पीछे बैठी थी फैमिली के साथ बढ़िया, मतलब ऐसे डोसा वगैरह चल रहा था, पता क्या चलता था, बात कर रहे थे, तो इसलिए ऐसा कजन लोग के साथ नहीं बैठ सकते आपको पहले आके आगे बैठना पड़ेगा. तो तभी वो सीक्रेट सर्विस, मतलब पेपर में लिखा था कि सीक्रेट सर्विस था नहीं इतना यूके के पास पैसा भी थोड़ा पर ऑल्सो, मतलब एक तो गन कंट्रोल थोड़ा ज्यादा है वहां पर, आई थिंक सो एज फार एज आई अंडरस्टैंड, तो चांसेस ऑफ वायलेंस आर लेस, आई डोंट नो, कुछ तो लॉजिक होगा. डू वांट द कोहिनूर बैक? अगर तुझे पर्सनली कोहिनूर मिल जाए तो विल यू वेयर इट ऑन योर हैट? मतलब आई थिंक आई विल वेयर इट एनीवेयर, अगर मिल जाए तो व्हाई नॉट, मतलब कहीं भी मैं अपना नेवल में नेवल से ऐसे घूमेगा तो निशांत अनवर वॉकिंग अराउंड कोहिनूर ऑन हिज विद अ पियर्सिंग, या कोहिनूर ओपी. वो अच्छा लगा था ट्विटर में लोग ऐसा लिखते थे कि अभी तो ऋषि सुनक भाग के जाएगा बकिंगम पैलेस और कोहिनूर ऐसा उखाड़ लेगा क्राउन से. क्या भाई क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कुछ ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं हुआ, वो उधर ही पला बड़ा है यार, ऐसा मत बोलो. नहीं बट लुक आई गेट दिस थिंग्स, बट लाइक आई मीन इफ यू आर टॉकिंग अबाउट रेपरेशंस, आई थिंक इन इंडिया देयर इज एनफ पीपल टू आस्क फॉर रेपरेशंस फॉर द वे वी हैव ट्रीटेड पीपल इन इंडिया, तो दिस इज अ प्रीटी स्लिपरी स्लोप. वो एक फॉर अस टू गो की मतलब हमें दो वापस आना, लाइक पीपल हैव बीन इंट्रीग्ड, वो रुका था ना एक वर्ड इफ यू टॉकिंग अबाउट रेपरेशंस, उसमें ए 1 मिलियन टाइम उसे रेपरेशंस बोला, यूके वाले बोले अरे ठीक है भाई 100-200 पाउंड दे दो भाई अभी इसको रेपरेशन से चालू करते, 5-6 पाउंड दे गए तू गप्पो बस प्लीज रेपरेशंस, सब बाल वाली लाई लाके. हां पर आई एम लाइक द वे आई लुक एट इट इज वी हैव स्टफ, वी हैव थिंग्स, वी हैव डेवलप्ड एज अ कंट्री, लाइक just live, no, like why do we, I don't want things from the past because again it's a slippery slope, matlab ho gaya, let's move on. All you know, kya pata Rishi Sunak ko aisa raw net tab bhejata ki wahi paida hoga ye banda hamara aur wahi bada hoga, wahan ka prime minister banega ek din aur ye kohinoor wapas layega. Oh my god, what a great, they have great plot here. Yes, Dawn 3 ka script, Farhan Akhtar, you're welcome. Dawn 3 starts with Shah Rukh as a baby. और फिर वो ऐसे एयरपोर्ट में उसको ले जा रहे हैं और उसका सिक्योरिटी चेक होता है एंड देन ही सेज माय नेम इज खान एंड देन टेक हिम टू द साइड और ऋषि सुनक का ऐसा मास्क निकल आने से शाहरुख खान ही निकलता है फिर वो मास्क निकल आने से राजपाल यादव निकलता है चल क्या रहा है फोर्थ वॉल ब्रेक कर दिया हम लोगों ने सो प्लीज डोंट ब्रेक वॉल्स यू आर 10 डाउनिंग स्ट्रीट ओके देयर इज अनदर ट्रेंड व्हिच इज हैपनिंग आई डोंट नो इफ यू तुम लोग बैडमिंटन फॉलो करते हो क्या कुछ भी तो बैडमिंटन में इज वेरी फैसिनेटिंग थिंग दैट हैज हैपेंड ओके तो जाके YouTube पे देख लो देयर इज अ वीडियो जहां पर एक बैडमिंटन की नई सर्व किसी ने इन्वेंट की है राइट वेयर दे टेक द शटल कॉक एंड दे स्विंग लाइक दैट एंड दे डू इट कैन नॉट बी रिटर्न्ड लाइक इट इज इम्पॉसिबल टू रिटर्न दिस सर्व दिस द परसेंटेज की मतलब तुम अगर ये सर्व करो तो द चांस ऑफ रिटर्निंग इट इज लाइक 5% तो इट रीच द पॉइंट वेयर दिस पर्सन दिस सम आई थिंक कोई डेनिश कोई बैडमिंटन प्लेयर है उसने ये इन्वेंट किया एंड ही वाज प्लेइंग अगेंस्ट समबडी ही स्टिल लॉस्ट द मैच बट इट वाज वे क्लोजर देन इट वुड हैव बीन तो अपनी खुद की सर्व में उसके जो भी पॉइंट आ रहे थे वो जस्ट गोइंग एंड देन बाय चांस दैट गाय वुड विन दैट गाय स्टिल वन सो नाउ इट्स रीच्ड अ पॉइंट वेयर दे बैंड द सर्व वेयर दे लाइक सर्व अलाउड ही नहीं है तो बेसिकली बैडमिंटन का मलिंगा
हाँ मतलब but again one part of me is like I want to see the surf more यार मेरे को और देखने का है ये क्या मतलब पर ये शुरू होके गायब हो गए हम लोग के लोगों को जीतने का चांस है उधर ऐसा कर रहे हैं ये कौन सा ये क्या रूल हुआ कि अगर उठा नहीं सकता तो ये बैन कर दो did you ask for coke no no or this अच्छा हाँ yeah yeah and we are killing man HNS Pranoy sorry now is number 7 in the world भाई killing it badminton indian badminton is killing yeah, it wow he's awesome usko he went through injuries and all that kind of stuff so that's why my badminton beech mein dekhte rehta hu na so video of the sir mujhe kuch samajh mein nahi aa raha tha ki kya hai I think it's one of those things where it's like jaise tu malinga ki baat kar raha hai right like you can see ki yahan se dal raha hai right you can see in this it's so subtle that you're like mujhe dekhna hai ki kaise and people have been trying to replicate the serve and it takes years apparently to master or months to master to bura nahi lag raha us insaan ke liye jisne invent kiya exactly itna saal lagaya aur tum ban kyu kyunki mera batter mera ball hai ye kya yeah I think it would be so much so entertaining to see yahi banda agar badminton bcci ke liye khel raha tha nahi kar pate ban okay now there's another trend which is happening ye to matlab pure instagram pe chalte reh rahe hain where now everybody is just doing anything on ai Where yeah, hard oh. din, some new bullshit has come. Indian cricketers as old people, actors as old people, actresses, and everybody has a beard. Yeah. I'm like, how many old people do you know that have such long beards? Beards सबके पास. ऐसा swollen face for some reason. हाँ हाँ हाँ. या बहुत इतना छोटा था, इतना कौन? ऐसा मैं उस दिन कुछ तो देखा कि Putin ऐसा बाजू में बैठा है और हिंदुस्तानी भाव के बाजू में Putin बैठा है. हिंदुस्तानी भाव बोल रहा Putin ऐसा कर रहा है कुछ तो. So मैं ऐसा random AI. फिर एक पता है देयर इज वन वीडियो ऑफ अ गाय वैसा रहता है वैसा उसका पेट खिलाता है ए दिख रिदब दिख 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 रिदब दिख तो ऐसा है कि Putin उसको खाना दे रहा है और दिख रिदब दिख दिख कर रहा है Putin को क्यों बीच में ला रहे हो यार किसी और को लेके आओ नहीं पर फनी है ना वो तो एटलीस्ट दैट्स फनी एटलीस्ट लाइक डूड तो साउथ पार्क के मेकर्स ने एक एंड दिस इज प्री एआई व्हेन दे डिड क्या बोलते हैं फेस फिल्टर जो भी रहता है राइट They had a show which was called Trump in America or something like that. जहाँ एक बंदा है who's Trump, उसका चेहरा Trump है. And you see that episode and you're like, this is crazy, like the future of everything. And this is before Trump became president. ये पहले का episode. Yeah, I think बाद में. नहीं नहीं पहले का है. Okay. That's why became a big deal. कि इन्होंने पहले ही दिखा दिया था उसमें. South Park, Family Guy और Simpsons ये सबका बहुत क्योंकि पहले से इन्होंने उसने फेस फिल्टर लगाया हुआ है Elon Musk का एंड ही जस्ट डूइंग रैंडम शिट एंड टॉकिंग बैड इंग्लिश इट इज द मोस्ट एंटरटेनिंग नॉनसेंस यू कैन सी वेल यू आर मनी यू टेक मनी And he just throws money. It's absolute nonsense. Okay, तो मैं इन लोगों को follow करता हूँ. I'm like, this is good use of AI. This yes, is yes, हाँ ये. We are doing it for nonsense, not for like some purpose. इसलिए वो सब call आते हैं. ऐसा लोग को follow करो. इसलिए मैं समझा मेरे को क्यों नहीं आते वो वाले call. एक कोई मैं देखा था. वो बहुत अच्छा reel था. जिसमें कोई तो पान मसाला का ad है. जिसमें अमिताभ बच्चन है और उसमें भी बेटे का रोल अभिषेक बच्चन को नहीं मिला है रणवीर सिंह का रणवीर सिंह तो किसने फेस करेक्शन करके अभिषेक बच्चन का मुंह डाला है बोलते हैं कि अब इंसाफ मिला है अभिषेक जी को बेटे का रोल तो दोनों उसको यार एक्टर है वो ओह एंड बहुत फनी है ना भाई दिस इज लाइक आई लाइक ऑल दीस पान मसाला एड्स आर रिटन बाय पीपल हु स्टार्टेड राइटिंग इन द लेट 90s It's like what is it? Bap something. Beta yamla bagla divana. कौन बोलते हैं ऐसे आज के लिए कौन बोलते हैं yamla bagla divana. Shock बड़ी चीज़ है और best part is they all पान मसाला ऐड का मेरे को ऐसा लगता है they always show people playing polo और इनका जो customer base है वो रिक्शे वाला आ रहा है गुड नहीं पर वही तो aspirational value है ना तो मेरा एक दोस्त वो ads बनाता है तो उसने बोला कि ये लोग डिसाइड करते हैं कि कौन सी कंट्री को उन लोग को विजिट करना है एंड देन देयर लाइक लेट्स गो लाइक आयरलैंड में शूट करेंगे अरे काय को ऐड बनाएंगे ना एंड देन देयर डूइंग वाटर पोलो एंड प्लेइंग विद डॉल्फिन्स एंड ऑल दैट अमिताभ बच्चन का चिल करना या बोलना हाँ साथ में रणवीर सिंह भी मजा आ जाता डन हाँ वही पर वो भी अलग अलग से शूट किया वैसे इट्स स्प्लिट स्क्रीन है स्प्लिट स्क्रीन डूड मेरे को सबसे कूल लगता है वो कौन सा वाला है बोलो जुबा केसरी हाँ शाहरुख खान अजय देवगन अक्षय कुमार तीन लोग मिलके बट अगेन उसमें बस ओली अक्षय कुमार गॉट फ्लैग सलमान खान को नहीं मिलता सर सुनील गावस्कर ब्रीफली गॉट फ्लैग बिकॉज वो साथ में वो अभी वो लेटेस्ट है ना सुनील गावस्कर करो यार बट लोग अभी बता रहे हैं खाते नहीं है सीजीआई है वो दिखता भी ऐसा कि ऐसा गिर रहा है असली में कोई नहीं खाता सब सीजीआई है
असली में सिर्फ अजय देवगन का लगा शूट के बीच में। अरे आप तो वो सुनील गावस्कर भी नहीं है, somebody else only. But there's another thing that happened right now. तो दो I think इस हफ्ते दो लोग, दो सेलिब्रिटीज ने रैंडमली बाइक पे लोगों के साथ लिफ्ट लिया। One was Amitabh Bachchan and Anushka Sharma. Right. And so if this video went viral, where they're like, "Are you look? Yeah, they're so normal. You know, they also go on bikes and all." I'm sure कोई एक तो होगा क्योंकि हेलमेट दोनों ने नहीं पहना था। तो पर हो गया ना उसके ऊपर फाइन। हुआ? हाँ, दोनों के ऊपर हो गया। इनके ऊपर या जो बिचारा जिन्होंने लिफ्ट दिया? नहीं, उनके ऊपर। But you're right कि फाइन कौन देगा? That's correct. हाँ, because end में like तूने अमिताभ बच्चन को लिफ्ट दे दिया और फिर तुम्हारे घर में आ रहा है कि 2000 रुपीस फॉर अमिताभ बच्चन and then you dismiss it and meet and greet costs. ये धनराशि तो मेरे पास अब नहीं है। ये फिर एक महीने बाद आएगा कि पिक्चर का प्रमोशन था, सॉरी ऐसे टाइप्स कुछ। हाँ, मेरे को तो लगता है वो लोग भी प्लांटेड हैं। अच्छा, ऐसा है क्या? हो, आई एम श्योर ऐसा रैंडम बंदे के पीछे अनुष्का शर्मा निकल गया तो नवी मुंबई पे अनुष्का शर्मा को। नो, बट आल्सो लाइक आई लाइक हाउ दे डिडंट वेयर हेलमेट्स बिकॉज़ दे लाइक वी वांट टू शो इट्स अस। सो नॉट शो देम द बोथ इन द पीपल हु आर राइडिंग, उन्होंने भी हेलमेट नहीं पहना था। अच्छा, ऐसा है क्या? वो भी देखा मैं। वो सचिन का है ना, Wear helmet in the back also. उन्हीं का सबको बोल रहा हूँ वैसे। ऐसा है क्या? सचिन के ऊपर भी नहीं कर सकते क्या कि बोलो ना क्या प्रॉब्लम है? सचिन का अभी बीच में आया था ना कि क्या हो गया था कि कुछ लोग सचिन का लोकल एक वीडियो बना देते हैं sachinhealth.in और धोनी है ना, धोनी का वो है ना बोले जो कोयल वाला बंदा वो और सचिन नाच रहे थे, ठीक है। तो इतना ही हो गया कि उसने बोला कि मेरे ऐसा कोई आवाज ये सब वीडियो यूज नहीं कर सकते, तो पीपल थॉट वो जो आवाज है ना सचिन का, अरे भेड़िया बैट का ग्रिप निकाल के। भेड़िया का क्या मतलब होता है? ये पागल बैट। कोई साउंड क्लिप इतना वायरल गया, मतलब इतने मीम्स में हो, कैसा दिखा रहा है कि स्पेस से नासा ने ऐसा ब्लैक होल से आवाज निकाला उसमें, अरे मैच तो आज का मैच इज अगेन ऑलमोस्ट एलिमिनेटर, इट्स सनराइजर्स वर्सेस आरसीबी। अभी पॉइंट्स टेबल देख लेते हैं एक बार कि आरसीबी इज करंटली सिटिंग ऑन 12 पॉइंट्स और उनके दो मैचेस बाकी हैं। पॉजिटिव है, फिफ्थ ना अभी के पांचवें स्थान पर। पॉजिटिव है नेट रन रेट भी, मस्त एकदम मस्त। लास्ट मैच के बाद तो एकदम ही चला गया, माइनस रॉकेटेड अप, आई थिंक 0.13 समथिंग, बट आई थिंक इट्स गोइंग टू हैपन इवेंचुअली दैट समबडी हैज टू गेट टू 16 पॉइंट्स। बिकॉज़ अभी लखनऊ का एक और मैच बाकी है, तो इफ दे विन दैट। किसके साथ है लखनऊ का? लखनऊ का किसके साथ है पता नहीं यार, होगा किसी टीम के साथ। इन लोग के पास दो दो मैचेस, इनके पास अच्छा चांस है। इनके पास लखनऊ के पास नहीं, आरसीबी के पास दो मैच हाथ में और आपका पंजाब के पास दो मैच हाथ में, तो वो लोग 16 पे आ सकते हैं। अपने पास मुंबई के पास, मतलब अपना मुंबई यस, उसके पास एक ही मैच हाथ में है। तो मुंबई का भी कितना पॉइंट्स है? 14 एंड मुंबई हैज टू विन इट बाय वेरी बिग मार्जिन आई थिंक। दे हैव टू, या द नेट रन रेट इज माइनस समथिंग। अच्छा, तो अब वो स्ट्रेस हो जाएगा कि सबका 16-16 होने का चांस है एंड देन इट कम्स आउट टू नेट रन रेट। तो वही अभी एंड में ना वही होने वाला है कि ये जो प्लेयर जो माइलस्टोन्स चेज कर रहे थे ना कि मुझे 100 बनाना है तो मैं एक्स्ट्रा स्ट्रोक ले लेगा, और इवन लाइक आई मीन वियर्ड एग्जांपल बट यशस्वी जायसवाल लाइक दे प्लेड आउट दोस 3 एक्स्ट्रा बॉल्स जस्ट टू ट्राई एंड गेट देम टू 100। आई एम लाइक इवेंचुअली दिस इज गोइंग टू कॉस्ट यू, वो चार रन की वजह से 0.02 का डिफरेंस हो सकता है, इट कैन हैपन। सो अ लॉट ऑफ दीस टीम्स आई एम इवन सीइंग देम इन द लीग फेज, आई एम लाइक तुम लोग कर क्या रहे हो, लाइक यू नो दिस इज गोइंग टू इवेंचुअली मैटर एट द एंड, सो फॉरगेट योर माइलस्टोन्स। नो, तुम्हें एक्स्ट्रा मैचेस खेलना तो खेल जाओ, लाइक क्वालिफाई विद रन रेट एंड ऑल। बट गुजरात के अगेंस्ट ही वही हुआ ना, सॉरी गुजरात के अगेंस्ट ही वही हुआ ना कि जल्दी मैच खत्म कर सकते थे, और राशिद खान ने इतना मारा उसकी वजह से अपना नेट रन रेट, दैट वाज अ वेरी गुड मैच जहां पे मुंबई कुड हैव मार्जिन से जीत सकता था। अरे भाई, पर राशिद खान नो इज लाइक लिटरली द मोस्ट अंडररेटेड बैटर इन वर्ल्ड क्रिकेट इन T20 आईज। एक तो उसके पास ही एवरी टाइम आई हैव सीन हिम कम, वो 8 बॉल में कुछ बना देता है, 18 रन ऐसा कुछ बना देता है हर बार। सो आई मीन अगेन देम ब्रिंगिंग हिम लेट मेक सेंस बिकॉज यू वांट दैट टू इफेक्ट एट द एंड। इतना अच्छा वो कभी अफगानिस्तान के लिए नहीं खेला बाय द वे।
आई थिंक ही एक एक बार खेला था कुछ बिकॉज अफगानिस्तान के साथ इज द कैप्टन हो तो वो तो कुछ भी लाइक मैं ओपन करेगा भी कुछ करेगा. सो व्हाट डू थिंक अभी एसआरएच का थोड़ा रिसर्जेंस हो रहा है भुवनेश्वर कुमार और हाइनरिक क्लासन की वजह से. फाइव विकेट थिंग वाज सो कूल मैन. या बैटिंग ने तभी वो मैच में 28 भी मारा शायद से भूवी किसने. हाँ 28 और 27 बोले अभी मेरे को ही करना पड़ेगा सब कुछ अभी क्या है अभी कुछ हो नहीं रहा है सरकारी नौकरी हो गया है सब कुछ मैं. और मार्कंडे ने मैंने ये मोहित शर्मा को आई थिंक 14 रन के लिए पिटाया. जो भी दो लोग जिनको इस बार बीसीसीआई ने कॉन्ट्रैक्ट से निकाला अजिंक्य रहाणे एंड भुवनेश्वर कुमार दोनों एकदम अब दिखाते तुमको. पर वही होता है ना लाइक क्योंकि जब से दिनेश कार्तिक को वापस लिया खेलना बंद कर दिया. नहीं इस बार इसका उसका इस बार आईपीएल भी खराब था इसका दिनेश कार्तिक का वेरी बैड. उसका सिलेक्शन हुआ था कि वापस इंडियन टीम में आ जा सडनली देखा एक मैच में. ओके कैन आई टेल यू वी वर टॉकिंग अबाउट प्लेयर्स हु लाइक डीके का प्रॉब्लम ये लास्ट आईपीएल और काफी लोग मतलब 6-7 ऐसे प्लेयर्स हैं जिनका लास्ट आईपीएल है. एमएस धोनी लास्ट आईपीएल या सुनो यार वो विक्ट्री लैप लिया मैच हारने के बाद. तो ऐसा लग रहा है कि शायद मतलब मैं तो बिल्कुल नहीं चाहता कि लास्ट हो बिकॉज अपार्ट फ्रॉम द गेम ही ब्रिंग्स सो मच अदर स्टफ टू द कंपटीशन की मेरे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए मोस्टली लाइक या इट्स कंफर्म्ड इट्स लास्ट बाय इट्स कंफर्म्ड इट्स लास्ट बाय सुनील गावस्कर लग रहा है बिकॉज़ जिस हिसाब से यहां पे ऑटोग्राफ लिया यार. नहीं नहीं पर उसने बोला ना लाइक सो आई थॉट इट वाज वेरी स्वीट मोमेंट लाइक सुनील गावस्कर लाइक आई लव सुनील गावस्कर इन कमेंट्री लाइक पीपल हु गेट एंग्री कियर ही सेड दिस अबाउट दैट एंड जस्ट चिल आउट यार लाइक ही लाइक ही हैज अर्नड हिज प्लेस ही कैन डू आई थॉरली एंजॉय सुनील गावस्कर कमेंट्री. तो ही सेड कि इट वाज हिज लास्ट गेम ही सेड आई रैन टुवर्ड्स एमएसडी टू टेक हिज ऑटोग्राफ इट वाज हिज लास्ट होम गेम एट चेपॉक ऑफ कोर्स ही विल गेट chance to play here if CSK qualifies. So Sunil Gavaskar obviously knows and he's already revealed ki ye end you know hai. What he said aur aur ek bahut emotional cheez oh I was very sweet ha who Sunil Gavaskar ha bole ki my last moment oh yes so mere last moments mein I want to see only two things that Kapil Dev lifting the 83 the World Cup. Yeah. And Dhoni hitting Dhoni six. Yeah. That's a very big thing very sweet thing. Man he's very sweet and he got very emotional also about it so I think ye last ho sakta hai. I think last year, but I love Sunny Ji. Okay, we have a few things to talk about this match, but we'll come to some other things that have been happening in cricket. Ek to Yash Dayal ka comeback match hua abhi beech mein, which I thought was kind of pivotal because wo 31 run pitne ke baad he's back and he bowled 4 overs for 31 runs, which I thought was an interesting figure to get. As compared to yeah but good job hai hey, tum log wo Virat Kohli Durex ka Duraflex ka dekha kya it's such a typical Indian story okay the Duraflex announced ki Virat Kohli is our new brand ambassador. Yeah. And a lot of people are like Durex so they started making memes about Durex. So Durex jinhone ek kodi nahi di paisa nahi unka must publicity hua. So yeah anyway today's RCB versus this thing should be a critical one. Who do you think has the upper hand? SRH has nothing to lose. उनका कुछ they can just do anything. RCB has. हाँ. I hope Bangalore wins. बहुत ज़्यादा. Yeah, even I want Bangalore to win. ई साला. अंदर से ऐसा नहीं हो रहा चाहे कोई भी सिटी को. ई साला कप नमड़े है कितने साल से कर रहा है. क्या यार एक बार मैं बता रहा हूँ मैं retirement ले लूँगा देखने से. अगर एक बार तो जिता दो मतलब यार. हाँ. वो वाला सीन हो गया कि you start feeling bad for Virat Kohli like fucking the best. Supposedly the best cricketer right now, batsman, batter, whatever right now, politically correct, batter. But अभी तक एक नहीं जीत पाया, अभी तो captaincy भी छोड़ दिया. But it's so funny if they lose. It'd be funny if they lose. Like I like RCB not because it seems like one of the like just think about this. Okay, just think about like sure. Somebody who has everything, right? Which is RCB. They're like, अरे हमारे पास batters हैं ये सब है ये हमारे. नहीं, somebody who's everything is MI, Mumbai. Correct. तो MI, if MI was in a similar position, that would also be funny. But RCB is also similar, no? Like the 5 cup hai Mumbai ke paas 5. Nahi, I'm saying agar MI ke saath aisa hota, like CSK, I would not say because CSK had Dhoni as the main thing. Aur fir dekhte hain, we'll figure it out. With RCB, because they've had everything and MI who've had everything like monetarily, training wise, etc. When they lose, it's also funny. It's still amusing. नहीं मेरे को ऐसा लगता है बाकी सब जो बैंगलोर का हमेशा मुझे जो सीन लगता है वो टॉप 3 सबके पास होता है. बाहर का प्लेयर मिला के यहाँ का इंडियन टीम का प्लेयर मिला के 3-4 प्लेयर सबका ढंग का रहता है. पर मुंबई के पास अनकैप प्लेयर्स लोकल टैलेंट बहुत सही रहता है. हाँ.
और दूसरे टीम के पास भी, पर बैंगलोर का वो प्रॉब्लम रहा हमेशा कि वो टॉप थ्री गया तो धड़ कोई है ही नहीं. मुंबई का वो भी है ना कि जो बेस फैन बेस है पैन इंडिया अपार्ट फ्रॉम मुंबई, इट इज बिकॉज सचिन. There was a time when Sachin and Ricky Ponting were opening. And Cameron Green. कैमरिन ग्रीन तो अभी टेस्ट मैच का तैयारी चालू कर दियो, लाइक ऑस्ट्रेलिया जाके वो चालू कर रहे हैं. ये तो अभी फ्लो क्या है, मतलब इसके बाद WTC फाइनल इज फर्स्ट ओवल में और फिर उसके बाद एशेज चालू है कि उसके बाद वर्ल्ड कप चालू है. वर्ल्ड कप इज इन अक्टूबर तो उसके पहले एशेज. ओह माय गॉड, एशेज का वो ट्विटर पे चालू हो गया ना एशेज का वो. अरे भाई लिटरली आई डोंट, आई एम ऑनेस्टली टेलिंग यू लाइक आई लव IPL बट आई एम वेटिंग फॉर एशेज. मेरे को एशेज के बारे में रिसेंटली जो डिस्कवर किया मैं, एक चीज पता चली. You know how many types of ducks are there? How many? Type of ducks. Golden duck. जैसे duck पे out होते हैं. Ashes के लिए duck भी अलग है पता है? Ashes में zero पे out होने को royal duck बोलते हैं. ऐसा है क्या? हाँ. But अलग duck है just for ashes. What if you don't believe in monarchy? What if you believe in democracy? You're like citizen duck. वैसे तो अजीत अगरकर अगर ऑस्ट्रेलियन होता उसको तो किंगडम दे देते, इतना रॉयल्टी हो जाता उसके पास. वो कितने बार डक पे आउट होगा, हंसता भी था. क्या है अजीत अगरकर, फास्टेस्ट 50 विकेट्स इन ओडीआई दैट पॉइंट ऑफ टाइम अजीत अगरकर. अरे ही वाज अ ग्रेट बॉलर मैन, लाइक बट इन व्हाइट बॉल क्रिकेट इज अमेजिंग. डोंट मीनवाइल वन फनी थिंग हैज हैपेंड इन वेस्ट इंडीज क्रिकेट. तो शिमरॉन हेटमायर ने बोला कि भाई मैं वेस्ट इंडीज क्रिकेट के लिए अवेलेबल हूं बिकॉज आई हैव टू क्वालिफाई फॉर वर्ल्ड कप व्हाटएवर, एंड दे आर सेड नहीं नॉट इंटरेस्टेड to Shimron Hetmyer, who's one of the like best finishers in the game. And even Lewis, who has scored abhi 5 match mein usne kuch 40 run banaye international cricket mein, the reason he said he's unavailable for selection is they said Desmond Hinton said this the last time we contacted Evan, he said he was rather busy, he was doing some work at home. And I read this, I was like, ये क्या मस्त एक्सप्लेनेशन यार. अरे पेंटर आया अभी, मैं गेम कैसे खेलेगा. लाइक वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड का हमेशा से प्रॉब्लम रहा कि पोलार्ड को बहुत टाइम के लिए नहीं लिया उन्होंने. एंड अंडर पेड है. अभी तो यूनिफॉर्म नहीं था उनके पास, जो वर्ल्ड कप जीते वो T20 का उसमें उनका यूनिफॉर्म नहीं था पता. ऐसा है क्या? ओ यार, यू नो दैट स्टोरी. जब डैरेन सैमी कैप्टन था उसने बोला भी ना प्रोबेबली ये लास्ट टाइम है कि इतना हम लोग इतने पीक पे आए हुए हैं. बोला भी था, बोला था हमारे पास यूनिफॉर्म नहीं था, जर्सीज नहीं था खेलने के लिए बेसिकली. क्रेजी. ओके सो टुडेज मैच, लेट्स कम टू टू पीपल हु बीन इन ट्रेमेंडस फॉर्म अभी दोनों आरसीबी के लिए, विच इज फाफड़ू एंड ग्लेन मैक्सवेल. वो तीनों मतलब अमेजिंग क्रेजी परफॉर्मेंस. सो फाफड़ू स्कोर 535 रन. ऑरेंज कैप ना बीबी, आई थिंक सो. एंड आई थिंक जयसवाल के पास है कि क्या है. शुभमन गिल इज सेकंड. गिल का रन कितना? गिल का है 576 और फाफड़ू का 631. बट अगेन तो वी नॉट कवर्ड अभी पंजाब किंग. वी रिकॉर्डेड दिस ऑन द डे बिफोर द पंजाब किंग्स मैच, तो उसके उसमें क्या हुआ पता नहीं. ग्लेन मैक्सवेल ऑल्सो हैड अ प्रीटी गुड IPL सो फार. 36.7 स्ट्राइक रेट ऑफ 183. और फिर SRH की तरफ से इज हाइनक क्लासन, हु डिस्कस 172 स्ट्राइक रेट. मैन सो सम ऑफ दीस गाइस आर डूइंग वेरी वेल. डूड मैक्सवेल का ये प्रॉब्ली बेस्ट IPL अभी तक कर रहा है. नहीं नहीं नहीं, पंजाब वो बेस्ट किलर मिलर और वो एक फाइनल तक पहुंचे थे ना उसमें फाइनल तक. हां हां वो 8 साल, दैट वाज एक्चुअली डिस्कवरी लाइक हिम कमिंग आउट ऑफ. एक पूरा सीजन बिठाया मुंबई ने ग्लेन मैक्सवेल को खरीद के. मुंबई ऐसा बहुत करता है वो जैसे तेरा वो डेवाल्ड है ना वैसा ही है डेवाल्ड. बट ओके हियर्स माय क्वेश्चन टू यू. अगर दो टीम्स के बारे में बात करें, हु डू यू थिंक इज द एंग्रियर टीम? वन इज LSG एंड वन इज RCB. बिकॉज दोनों को पूरे IPL में इतना गुस्सा आ रहा है सबके ऊपर. विराट कोहली एंड गौतम गंभीर. नहीं पर विराट कोहली एंड क्या नाम है मोहम्मद सिराज एंड इवन विद LSG यू सी अ लॉट ऑफ लाइक. LSG में तो कौन है? वही ना अपना नवीन उल हक नवीन एंड गौतम गंभीर. एक कोच एक प्लेयर. ये तो देखिए तो वैसे बहुत फनी नहीं है. तुम्हारा प्लेयर को या कोच खेल राहुल इस चक्कर में इंजरी कर ली कि मैं जा घर भाई मुझसे नहीं. अच्छा तो एक बात बता, हु डू यू थिंक हु इज योर टॉप फॉर? वी हैव डिस्कस्ड निशांत टॉप फॉर. हु डू यू वांट टू सी मतलब एंड अगेन बेसिस की मतलब कौन क्वालिफाई हो सकता है. हु डू यू वांट टू सी कि ये चार हो जाए तो मजा आ जाएगा? GT गुजरात टाइटंस, चेन्नई सुपर किंग्स, मुंबई और RCB. और RCB अच्छा या
So no, we are friends now. So no, nobody wants LSD. लखनऊ ऐसा नाम ही गैस सिलेंडर टाइप एकदम. नहीं वो भी, और स्टार्टिंग में कौन उंगली किया था? मैच सब जीतते हैं, ऐसे ऑडियंस को कौन चुप करा था? ऑडियंस को कैसे चुप करा सकते हैं? हाँ वो तो बेकार था. यू नो हु आई फील वेरी एटली हु आई फील वेरी हैप्पी फॉर इफ एलएसजी क्वालिफाइज, लाइक फॉरगेट गंभीर, फॉरगेट एवरीबॉडी, इज शुभम गौर. शुभम गौर, बिकॉज शुभम गौर इज डूइंग वर्क फॉर देम, राइट? वो ही इज डूइंग सोशल मीडिया वर्क. और बीच में आई फेल्ट वेरी बैड फॉर हिम बिकॉज के एल राहुल का स्ट्राइक रेट के बारे में ही कांट मेक जोक्स. So like, oh, welcome to Shubham Akhtar YouTube channel. You can't do anything. You can't do any strike rate jokes. So I'm happy for Shubham Gaur because now he, I mean, he'll get more work. Good for him. लगा हिल से आई हूँ happy for Krunal Pandya. No, no. उसको चांस मिला. See, that was my attempt at a joke, but both of you are looking at me stunned. Like, was that the joke? And that was the joke. Krunal Pandya middle overs में क्या एकदम ये इधर उधर जा रहा है कुछ ऐसे, समझ ही नहीं आ रहा था उसको. Hey, but Krunal Pandya is like one of the most underrated Indian white ball players. Brother. Most underrated brother. चलो ऑन दैट नोट, व्हाट डू थिंक प्रेडिक्शंस, आज के प्रेडिक्शंस बताओ. SRH वर्सेस RCB कौन जीतेगा, कौन हारेगा, व्हाट आर द स्पेसिफिक्स? इट बी अ टाइट मैच. हां, लास्ट ओवर तक जाएगा और RCB जीतेगा. लास्ट ओवर में RCB जीतेगा, मस्त. हां, लास्ट ओवर में. गुड प्रेडिक्शन. बीच में लखनऊ जीतेगा पर लास्ट में RCB जीतेगा. SRH जीतेगा टॉस, बनाएगा 192 बनाएगा. RCB will have a good start. मस्त है कि फाफड़ू और मैक्सवेल, बाद में थोड़ा बहुत टेंशन होएगा, फिर जीत जाएगा क्लोज मैच. कौन जिताएगा? तो अगर ये दोनों तो तब तक आउट हो जाएगा लास्ट तक, तो जिताएगा DK. मुझे लग रहा है DK बोलेगा मास्क किया मैं उतरता हूँ अभी मैदान में. UPI ओली यार DK. आई डिड, मैं उसके लिए ऑडिशन किया था. सो माय प्रेडिक्शन इज कि SRH विल विन द टॉस, दे विल पुट रॉयल चैलेंजर्स टू बैट. And it'll be a low scoring match because ek bar main low scoring prediction kar lu to acha hai. RCB ke hisab se 192 low scoring hota hai. The score will be 148 and kya main bola, RCB will bat first, did I say that? No, you said SRH will bat. SRH will score 148 and RCB will be 149 and it'll go to the wire. I agree, 149 for 7 in 19.5. ये प्रेडिक्शन है मेरी. मैं वही देखता हूं कि लो स्कोरिंग मैचेस में गोस डाउन टू द वायर. 200 में तो पब्लिक कर लेता है एकदम. दिनेश कार्तिक विनिंग शॉट. विनिंग शॉट, चल लेट्स टू दिनेश कार्तिक को. लेट्स टू हर्षल पटेल. हर्षल पटेल विनिंग शॉट. राइट आर्म स्लो. राइट आर्म गुंडेटी का जोक है, बोलता है कि राइट आर्म स्लो है. बट लिसन बिफोर वी गो, अरे रवि शास्त्री की कोई कहानी बता यार. यू मेट, सो इफ यू नॉट सीन मोर रिच, यू आर द ओनली पर्सन हुज मेड मनी इन कॉमेडियंस इन द IPL, इंक्लूडिंग रोहन जोशी हु डजंट वॉच क्रिकेट. नहीं, ही डज, सरप्राइजिंग, बहुत सारे सब पता है. अच्छा अच्छा, उसको बस क्रिकेट का नॉलेज इंग्लिश में पता है. पर सब पता है. नहीं तो तू रवि शास्त्री से मिला एंड देन यू मेट मोहम्मद कैफ. मोहम्मद कैफ मेट श्रीशांत. अरे वाह, अभी श्रीशांत का एपिसोड तो आया नहीं, आई थिंक इट शुड बी आउट बाय नाउ. या कूल. नो स्टोरीज इनफ. नहीं स्टोरीज मतलब हां कि काफी चिल एंड आल्सो तो वैसा होता है ना कि दीज आर द पीपल, स्पेशली कैफ के साथ वो मोमेंट था बिकॉज दैट नेटवर्क का वो द टर्निंग पॉइंट ऑफ इंडियन टीम. कि उससे पहले सचिन आउट, टीवी बंद, सचिन आउट, टीवी बंद, एंड देन मोहम्मद कैफ, युवराज सिंह विनिंग दैट गांगुली का टी शर्ट. तो वो स्टोरी बहुत बहुत जबरदस्त है. तो उसमें ऐसा था कि सौरव गांगुली ने ऐसा बोला था कि अपन जीतने वाले, सब लोग जर्सी उतारेगा, सचिन सहवाग सहवाग, सब बोले हाँ जर्सी उतारेगा, जर्सी डन डन डन. तो गांगुली सबसे आगे था. जैसे ही खत्म हुआ चांस ना ऐसा, और बाकी सब लोग ऐसा करके फिर नीचे नहीं ऐसा. अरे नहीं, कोई नहीं, क्या यू नो व्हाट व्हाट एक्चुअली हैपेंड, लक्ष्मण उसकी शर्ट नीचे डाल रहा है. हाँ, तो वीडियो में लक्ष्मण इज कंट्रोल योरसेल्फ यंग मैन, ये सब चल रहा है. और उसमें वो वाला फनी मोमेंट भी है वेयर युवराज सिंह वाज आई थिंक हिटिंग वो एंड गांगुली वहां से स्टैंड से इज सेइंग कि ऐसा सिंगल है कैफ को. हां, कि एक एक सिंगल एंड कैफ इज सेइंग इतना दूर लॉर्ड किधर दिखता है. मैं मेरे को किधर है. तो और हुआ ऐसा कोइंसिडेंटली कि गांगुली सिंगल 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 और उसके नेक्स्ट बॉल पे कैफ ने बाउंसर पे पुल शॉट मार के छक्का मारा. Like, oh, you meant, ये वाला सीन है. okay, so this has been 3 drinks later. We'll be back again next Wednesday episode with Yashraj Mukhate, which is going to be a lot of fun. Going to record that right now. Again, if you like the channel, QR code will pop up here. Agar early releases chahiye, to please QR code ko scan kar lo. If you want to support the show, Insta, Mojo, PayPal links are there. And I'm going to be in Noida and Delhi this weekend. So Delhi mein show hai Sunday ko, aur Noida mein show hai Monday ko, which will be fun. Anything? And so again, take it like promote last minute.
में बिकॉज यू हैव यशराज इन द नेक्स्ट वन लेट्स मेक रैंडम नॉइजेस एंड द एपिसोड विद जस्ट रैंडम नॉइजेस जिसमें से यशराज ही विल मेक म्यूजिक डन सो आफ्टर यू बोथ डू योर प्रमोशंस कुछ है यू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम सीडी शेट्टी तो ये सब कॉमन देखो इंस्टाग्राम पे सबको फॉलो करो तो कॉमन है ही और वहीं से पता चल जाएगा कि शो भी कहाँ है इंस्टा बायो सब सब कुछ है यार कुछ शोज कुछ नहीं है मैं ये वीकेंड बैंगलोर जा रहा हूँ तीन शोज ओह माय गॉड ऑल सोल्ड आउट ऑलरेडी सोल्ड आउट इन एडवांस सुपर थैंक्स फॉर एवरीबॉडी वॉचिंग इन लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट्स दे दो कि क्या देख रहे हैं अगली बार चैनल में एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग लव यू ऑल मैरी मी गुड बाय हो गया हो गया रिमिक्स विद विद द लाफ्टर थैंक्स फॉर वॉचिंग एवरीबॉडी बाय बैंगलोर में कहाँ पे शो मेरा है